अस्सलामुअलैकुम गाइज़, आप सब कैसे हैं? इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुश रहे, आबाद रहें, जहाँ भी रहे हंसते मुस्कुराते रहें। मेरी दुआएं हमेशा आपके साथ रहें। तो जी आज मैं बनाने लगी हूँ जी मक्खन। ये हमारे घर की मलाई थी, तो ये 1 किलो के बराबर है। तो साथ ही मैंने इसको ना अपने जग में डाल दिया है। तो ये देखें, तो बस हम ना इसका मक्खन निकाल लेंगे। बहुत आसान तरीका है। तो मैंने क्या किया, इसमें डाल दिया। तो पानी मैंने थोड़ा ही डाला है क्योंकि दूध का अपना भी बहुत सारा पानी होता है। तो बस मैं ना इसको ऑन कर देती हूँ। बहुत आसान तरीका है। अच्छा, मैं ना वो जो मशीन होती है ना मक्खन निकालने वाली, उसमें भी निकालती हूँ। जब मेरी ज़्यादा होता है ना, फिर मैं उसी में निकालती हूँ। लेकिन ये सिर्फ 1 किलो के बराबर थी ना, तो इसलिए मैं इसमें निकाल रही हूँ। अगर गर्मियाँ हो ना तो इसमें ना ठंडा पानी डालना चाहिए, तो मक्खन आराम से ऊपर आ जाता है। अगर सर्दियाँ हो तो फिर गर्म पानी डालना चाहिए। ये भी टिप एंड ट्रिक्स है, आप इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करना। बहुत आसान तरीका है। तो गाइज़, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, प्यारा सा कमेंट्स भी कर देना। तो आप मेरी वीडियो को फुल वॉच किया करें। आप इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है। तो इंशाल्लाह मैं भी आप लोग को इसी तरह प्यारे से कमेंट्स करती रहूँगी, आपको ऐसे ही खुश करती रहूँगी। तो आप भी ऐसे मेरे साथ जुड़े रहें। तो बस एक बार मैं इसे ना खोल के देख लेती हूँ। देखिए माशाल्लाह से ये मेल्ट तो हो गया है, लेकिन ना हम इसमें बर्फ़ डालेंगे। तो बर्फ़ डालने से ना ये बिल्कुल अभी ये नरम है ना, तो बिल्कुल नहीं ये सख्त हो जाएगा और आराम से हम इसको उठा लेंगे। लेकिन इसको ना मैं 1 से 2 से 3 मिनट से और करती हूँ इसको, फिर अच्छी तरह हो जाएगा। क्योंकि मलाई है, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो बस ना ये इधर मेरा मक्खन तैयार हो चुका था। तो साथ ही मैंने इसमें ना बर्फ़ डाल दी थी। तो बर्फ़ डालने से ना ये देखना, ये माशाल्लाह बिल्कुल अच्छी तरह से इकट्ठा हो गया। देखे, तो ये है काफ़ी ज़्यादा। तो बस हम ऐसे ही निकाल लेंगे। ऐसे ना बहुत जल्दी निकल जाता है। तो माशाल्लाह से गाइस, मक्खन मेरा माशाल्लाह से बहुत अच्छा, ये देखिए तैयार हो चुका है। बहुत ही अच्छा तैयार हुआ है। तो खुशबूदार, बस इसको मैं अब पकाऊंगी। तो गाइस, इधर आग मैंने जला ली है। तो साथ ही मैंने मक्खन को पकने के लिए रख दिया। देखिए, तो बस इसको पकने में ना हमारे 10 से 15 मिनट लग जाएंगे। तो बस हमें इसे पकने देना आराम से। ये मेल्ट होना भी शुरू हो गया। ना मेरा जो देसी घी है वो बन के तैयार हो चुका है। तो बस हम इसको निकाल लेंगे, डिश आउट कर लेते हैं। तो बस गाइस, हम इसको निकाल लेते हैं। ये डब्बी एक ले लिया मैंने, इसमें मैं निकाल दूँगी। आपने ना कोई भी ऐसे चाय वाली जो है ना छाननी ले लेनी है। इससे छान के आपने डालनी है। कोई भी मक्खन वगैरह जो कोई भी रेशा ना, तो वो इसी में रह जाए। तो घी साफ़ सुथरा हमारा इंशाल्लाह आए डब्बी में। देखिए गाइस, कितना प्यारा जो है ना हमारा घी निकल के तैयार हुआ है। मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए माशाल्लाह। तो आप भी इस तरह से आसानी से अपने घर में तैयार कर सकते हैं। तो बस गाइस, इंशाल्लाह नेक्स्ट मिलेंगे अगले व्लॉग में। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। दुआ में याद रखना।